आज स्वामी जी सबके नाक खोलेंगे, सबके गले साफ करेंगे, सबके फेफड़ों की सफाई करेंगे और दिल पर पड़ रहा बोझ भी हम हल्का करेंगे। स्वामी जी आए दिन ऐसी रिसर्च आती हैं जो अलर्ट करती हैं कि खर्राटे जिन्हें लोग बड़ा मामूली समझते हैं वो फेफड़े और दिल को कमजोर करने वाली परेशानी है। खर्राटों पर हम आएंगे, लेकिन स्वामी जी क्योंकि आपने दिल और फेफड़ों को मजबूत बनवाने के लिए पावर योग सेशन की शुरुआत कर ही दी है, तो स्वामी जी ये भी साथ साथ आप समझाते चले, नाक से खर्राटे आ रहे हैं, मुंह से खर्राटे आ रहे हैं, ये दिल के लिए कैसे बोझ बन रहे हैं? तो ये दरअसल है क्या, सुबह एक बार जॉगिंग कर लिया, थोड़ा ताड़ासन तिर्यक ताड़ासन कर लिया, कटचक्रासन कर लिया, ऐसे त्रिकोणासन, कोणासन, पाद हस्तासन, सूर्य नमस्कार या पावर योग में भुजंग आसन, ये इसके लिए अप्रतिम है। दरअसल ये जो कफ है ना, श्लेष्मा, ये केवल और केवल फेफड़ों पर ही असर नहीं डालता, यह केवल गले पर ही असर नहीं डालता, नाक पर ही असर नहीं डालता। जब ये बढ़ जाता है श्लेष्मा, उसी से खर्राटे आते हैं। तो कई बार मोटे व्यक्ति को भी खर्राटे, तो मोटे को तो आने की 99% संभावना है ही। हाँ चलो आगे पीछे, बाकी पतले व्यक्ति को भी जिनको कफ रहता है वो अच्छे खर्राटे मारते हैं। हमारे एक मित्र थे पूज्य स्वामी मुक्तानंद जी, पतले थे लेकिन खर्राटे अच्छे मारते थे, कफ की प्रकृति थी, तो कफ की प्रकृति वाले अच्छे खर्राटे मारते हैं। तो इसके लिए मैंने त्रिकुटा बताया, पंचकोल, पीपल, पीपला मूल, चित्रक, चव्वे, सोठ, इसका काढ़ा बना करके स्वासारी के पास रेडीमेड भी हम देते हैं, या पंचकोल का काढ़ा भी रेडीमेड देते हैं। त्रिकुटा, सूठ, पीपल, काली मिर्च, उसमें थोड़ा बहेड़ा और अभ्रक भस्म। त्रिकुटा मान लीजिए 20 ग्राम, तो इसमें 5 से 10 ग्राम अभ्रक भस्म और 2, 3, 5 ग्राम तक यदि स्वर्ण वसंत मालती मिला दिया तो कितने भयंकर खर्राटे हो, शहद से चटा देते, दूर हो जाते। जो है चल उल्टे लेटो, भुजंग आसन करवा देते हैं, इससे भी खर्राटे दूर हो जाते हैं। खर्राटे वालों को नशे कराते हैं, जैसे बताया अणु तेल, षडबिंदु तेल, बादाम रोगन या ज्योतिषमती से। जलनेति सूत्र नेति भी करवाते हैं, और ये भी बताया कि उसमें भुजंग आसन ऐसे 100 बार करो, धीरे धीरे करके ये टाइमिंग बढ़ता चला जाएगा जो ऐसे करते हैं। अब ये जो श्लेष्मा है इसका गले पर, फेफड़ों पर, नाक पर, और फिर यही इन्फ्लेमेशन, ये जो इन्फ्लेमेशन है ये गले में इकट्ठा हो जाता है। इसलिए कहते हैं एक बार सुबह शंख बजाओ, ऐसे लंबा शंख बजाने से, और जिनको ज़्यादा ही कफ कोल्ड रहता है ना, तो हल्दी या अदरक की गांठ ले लें, उसको ऐसे चूस लें। अब हमने तो ये अदरक को कैंडी बना दिया है, तो कोई भी चूस सकता है इसको। तो ऐसे ये, और जो पूरा कर सके उनको ऐसे करवा देते हैं ये पूरा, क्यों, और जो थोड़ा मजबूत है उनको तो ऐसे और करवा देते हैं, ये लो ऐसे। तो ये जो श्लेष्मा है इसका असर हार्ट में होता है, इसी को इन्फ्लेमेशन कहते हैं। इससे हार्ट में ब्लॉकेज आते, इससे हार्ट इनलार्ज भी होता है, इससे इजेक्शन फ्रैक्शन भी कम हो जाता है। हार्ट में ब्लॉकेज आ जाते हैं तो फिर उनको मुलेठी के साथ जो 5 चीज़ें हम बताते हैं ना, हल्दी, अदरक, तुलसी, वासा, पान के पत्ते, 5 चीज़ें तो सबको मिल जाती हैं। हल्दी, अदरक, तुलसी, वासा, पान पत्र, इनका रस, और उसमें थोड़ा मुलेठी का काढ़ा बना करके वो डाल दिया, और ये फिर उसमें थोड़ा प्रयोग, इसका भी हमने देखा, बबूल का गरारा या एलोवेरा, 100 ग्राम एलोवेरा, उसके अंदर 20 ग्राम हल्दी, 20 ग्राम अमरूद के पत्ते, उनको यदि सबको उबाल करके फिर उसका गरारा करा देते, इससे भी खर्राटे भी दूर हो जाते हैं। ये अभ्यास भी करो चलो।
अच्छा स्वामी जी, सर्वांगासन हलासन भी कराएंगे। ये तो तो हम जानते हार्ट हैं। के लिए फिर अर्जुन की छाल दालचीनी और पिला देते जी हैं। जी जी। खाली पेट कार्डियोकिट खाने के बाद हृदयामृत दे देते हैं। तो कितने भयंकर हार्ट की प्रॉब्लम हो तो फिर उनको कभी भी चलते चलते सांसें नहीं रुकेंगी, जिंदगी की रफ्तार नहीं थमेगी, और जिंदगी के लिए ये मौत का जो सबब है जी खर्राटा, ये उस भयंकर समस्या से बच जाएंगे मेरी बहन।